तो तैयार हो जाइए भारतीय सेना के उत्सव का गवाह बनने के लिए। सेना दिवस परेड जिसके रिव्यूइंग ऑफिसर हैं थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरावने। जब पहली बार फील्ड मार्शल के एम करियप्पा ने भारतीय सेना के कमांडर इन चीफ का पदभार ग्रहण किया, चीफ मार्शल राकेश कुमार सिंह भदूरिया टेकन ओवर फ्रॉम एयर चीफ मार्शल धनोआ। JJ Singh, all of them have come, and this is the ex-army chief and the present first CDS, Chief of Defence Staff, General Bipin Rawat. Is the first CDS. The necessity was felt after the Kargil War, Subramaniam Committee report, but it was hanging fire for quite some time. One point contact with the ministry. Action to welcome Chief of the Army Staff. Chief of the Army Staff, for the last 16 days to be exact, he has taken over only on 31st December. General Manoj Mukund Narwane, an officer from Sikh Light Infantry. In a very short span of time, three chiefs from Sikh Light, and that is the Rudra formation fly past. सेना अध्यक्ष को सलामी, यहाँ नीचे धरती पर भी और ऊपर आकाश से भी। मेजर जनरल आलोक कक्कड़ परेड कमांडर सलामी मंच की ओर। श्रीमान सेना दिवस परेड 21 अफसर बावन जेसियस 1650 अन्य पद परेड पर परेड निरीक्षण के लिए हाजिर है। परेड जनरल सलेक्ट सलामी शास्त्र सुबेदार संजय कुमार, परमवीर चक्र, they received the PVC for their gallantry at Tololing and Tiger Hills during the Kargil War of 1999. The परमवीर चक्र awardees. Wow.
Subedar Major Yogendra Singh Yadav. And for the people who are present here, and that is the 61st Cavalry, the only active serving horse cavalry regiment in the world, led by Captain Deepanshu Shuran. So proud a warrior, on so proud a back. The motto of the regiment is Ashwa Shakti Yashobal. Ye janiye, seekhiye, samajhiye in veeron se. Salami manch ke nikat aata hai. Major Nikhil Kumar Maurya ke netritv mein parachute regiment ka dasta. इस रेजिमेंट की स्थापना 15 अप्रैल 1952 को हुई। इन पैराट्रूपर्स को विशेष अभियानों के लिए प्रशिक्षित किया गया। सलामी देते हुए सलामी मंच के सामने से गुजरता हुआ पैराशूट रेजिमेंट का दस्ता जमीनी, समुद्र और आकाश मार्ग से दाखिल होकर दुश्मन को नेस्तो नाबूद कर सकते हैं ये पैराट्रूपर्स। रेजिमेंट का आदर्श वाक्य है Shatrujit. And as you know, passion, the epitome of valor and sacrifice, these motivated men called grinders were selected to eliminate the enemy with a devastating effect. And they are known as the PVC regiment. In 65, it was Company Quartermaster Havildar Abdul Hamid. In 71, it was Major Hoshiyar Singh. का नेतृत्व कर रहे हैं मेजर फोर ऑफ सिख पायनियर्स के ये वंशज सज्जित हैं फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट और बर्निंग येलो रंग जो दर्शाता है इनका तेजस्वी और गौरवशाली इतिहास रेजिमेंट का आदर्श वाक्य देख देख फतेह अर्थात शांति काल में समृद्धि युद्ध में विजय रेजिमेंट का युद्ध घोष है बोले सो निहाल सत श्री अकाल राहुल सिंह कटारिया of 16 Kumaon Regiment. The Kumaon Regiment is the highest decorated regiment of the Indian Army. The regiment motto, Parakramo Vijayate, and the war cry, Kalika Mata Ki Jai. Salami Manch ke nikat aa raha hai. Core of Signals ka dasta. नेतृत्व इंडियन आर्मी की फोर्थ जनरेशन ऑफिसर कैप्टन तान्या शेरगिल कर रही हैं। कैप्टन तान्या शेरगिल आज की परेड एडजुटेंट भी हैं। स्कोर का आदर्श वाक्य तीव्र चौकस Infantry Combat Vehicle, ICV BMP 2K, led by Lieutenant Vijaypal Singh of 18 Mechanized Infantry. BMP is a high mobility infantry combat vehicle with lethal armament and state-of-the-art night fighting capabilities. Now we can see the motorcycle display team of the Corps of Military Police, popularly known as Swet Vashwa. Sena Police Corps ki team jiska netritva sambhala hai Subedar N.K. Tiwari ne salami manch ke samne se. And that precise balance on the pinnacle of the ladder, Naib Subedar Sukhdev Singh. Flying fish formation और इसका नेतृत्व संभाला है नायक एमडी बाबाजानी और नायक फकीरप्पा गौदर और उनकी टीम। And that is the double bar formation performed by Havildar Irappa Dundi and his team. Aircraft formation.
In the scorpion formation being performed by Havildar Hemant Kumar N and his team. उसके बाद सुदर्शन चक्र आपने देखा, हवलदार शीशपाल और नायक शीश कृष्ण और उनकी टीम. एंड फॉर द डेनुमा वी हैव द पिरामिड फॉर्मेशन कंप्राइजिंग हवलदार सुखजिंदर सिंह एंड 49 मेंबर्स ऑफ द कोर ऑफ मिलिट्री पुलिस. और दिल थाम कर बैठिए, नायक गायकवाड़. आर्मी डे 2020 के उपलक्ष्य में भी आप सबको मेरा मुबारकबाद. आपका चीफ होने के नाते मुझे आप सबकी योग्यता पर और कार्यकुशलता पर विश्वास और नाज है. हमारे सैनिक इस वक्त मुश्किल इलाकों पर तैनात हैं, परंतु वो हमेशा सभी देशवासियों के दिल और दिमाग में रहते हैं. आज इस शानदार परेड में हिस्सा लेने वाले सभी ऑफिसर्स, जेसीओस और जवानों को, परेड कमांडर और दिल्ली एरिया को एक प्रभावशाली परेड के लिए मेरी हार्दिक बधाई. भारतीय सेना न सिर्फ प्रॉक्सी वॉर में निरंतर संघर्ष किया, बल्कि हमारे सरहदों, चाहे वो लाइन ऑफ कंट्रोल हो या लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, की पूरी सक्रियता और मजबूती के साथ सुरक्षा सुनिश्चित किया. नियंत्रण रेखा लाइन ऑफ कंट्रोल की स्थिति जम्मू और कश्मीर के हालात से जुड़ी हुई है. धारा 370 को हटाना एक ऐतिहासिक कदम है, जो जम्मू और कश्मीर को राष्ट्रीय मुख्य धारा में जोड़ने के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा. इस फैसले ने पश्चिमी पड़ोसी और उसके प्रॉक्सीज की योजना को बाधित कर दिया है. आतंक के प्रति हमारा पॉलिसी जीरो टॉलरेंस का है. आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले देश के खिलाफ आतंक करने वालों को जवाब देने के लिए हमारे पास अनेक विकल्प हैं, जिनका इस्तेमाल करने में हम नहीं हिचकिचाएंगे.